यूपी पुलिस डायल 112 कॉल करने पर जो आवाज आती है ये वही लड़कियां हैं कम सैलरी के लिए सीएम आवास पर अपनी मांग करने के लिए प्रोटेस्ट करना चाह रही थी, जिनको उत्तर प्रदेश पुलिस ने रास्ते में रोक लिया और बस में ले भरकर दूसरी जगह ले गई। आप देख रहे हैं MSF न्यूज 24।